बहुत सारी ऐसी कहानियां हैं जिसमें हमें ये पढ़ने को मिलता है कि साईं बाबा ने बिल्कुल एंड पे जो व्यक्ति आ गया अपने मृत्यु के बहुत करीब पहुंच गया और यमदूत भी उसको लेने आ गए, उसके बाद भी बाबा ने बहुत हद तक अपने भक्त की रक्षा की। और क्योंकि उसका विश्वास साईं बाबा पर था तो साईं बाबा ने उसकी रक्षा करी और उसे एक नया जीवन दिया। ये कहानी है विट्ठल वैद्य की, और सबसे खास बात इस कहानी के बारे में ये है कि ये 1918 के बाद की है। 1918 में बाबा ने महासमाधि ले ली थी और बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि 1918 में तक बाबा थे, लेकिन ऐसा नहीं है। लेकिन आज भी बाबा जो है वो हर एक भक्त के साथ है। 1933-34 के आसपास की ये कहानी है और काफी साल हो चुके थे बाबा की महासमाधि के। विट्ठल वैद्य जो थे बाबा के एक भक्त थे, बहुत फेथ उनकी थी बाबा में। और एक बार क्या हुआ, उन्हें निमोनिया हो गया और निमोनिया के कारण वो बुखार का शिकार हो गए और हाई फीवर, मतलब 21 दिनों तक लगातार उनका जो फीवर है वो नीचे नहीं आ रहा था, वो बहुत तेज फीवर था। डॉक्टर को बुलाया गया, डॉक्टर चिपकर आए और उन्होंने उनकी जो तबीयत है वो टेस्ट वगैरह कराए और फीवर नापा तो उनका फीवर बहुत हाई जा रहा था। डॉक्टर ने विट्ठल वैद्य की फैमिली को कहा कि इनके पास समय जो है वो कम भी हो सकता है, क्योंकि ये जो फीवर है ये कम नहीं हो रहा है, ये बढ़ रहा है। और आज 21वां दिन है, 21वें दिन भी ये बेड से नहीं उठ पा रहे, फीवर बहुत हाई है और जो परेशानी है, जो प्रॉब्लम है वो बहुत बड़ी है, वो खतरा है इनकी लाइफ को। ये कहकर डॉक्टर चला गया। लेकिन विट्ठल वैद्य का विश्वास डॉक्टर से ज्यादा साईं बाबा पर था और वो मन ही मन बाबा को प्रे करते रहते। हर दिन उन्होंने 21 दिन तक बाबा को प्रार्थना की और 21वें दिन जब डॉक्टर ने उन्हें बताया भी था कि उनकी तबीयत खराब है, फिर भी वो बाबा को प्रे कर रहे थे, बाबा को याद कर रहे थे। अच्छा, उनके रूम में विट्ठल वैद्य लेटे हुए थे और उनके बेटे और उनकी जो फैमिली है वो आसपास खड़ी हुई थी। अचानक से विट्ठल वैद्य उठते हैं और बोलते हैं कि बाबा आ गए। ये देख के सभी जो घर वाले हैं वो हैरान होते हैं और विट्ठल वैद्य दोबारा दोहराते हैं कि साईं बाबा आ चुके हैं। अच्छा, आसपास के जो परिवार वाले होते हैं वो ये सोच रहे होते हैं कि बुखार की वजह से इनको डेल्यूजन हो रहा है, इनको वहम हो रहा है, जिस वजह से इन्हें साईं बाबा जैसी आकृति दिखाई दे रही है रूम के अंदर। और फिर विट्ठल वैद्य बोलते हैं कि बाबा आ चुके हैं और वो रोटी और प्याज मांग रहे हैं। अच्छा, जो उनके बेटे थे उन्होंने उन्हें समझाने की कोशिश की, क्योंकि आसपास उन्हें रूम में कोई भी नहीं दिख रहा था। और ये 1933 की बात है जब बाबा ने महासमाधि ले ली थी। विट्ठल वैद्य यहाँ नहीं मानते और वो अपने परिवार को डांटते हैं और कहते हैं कि तुम कुछ भी नहीं जानते, इस कमरे से बाहर जाओ। और जब वो फोर्स करते हैं तो उनके परिवार को वहां से उठना पड़ता है और वो कमरे से बाहर निकलते हैं, क्योंकि अब मैटर था एक भक्त और उसके भगवान के बीच का। भले ही साईं बाबा उनको रूम में नहीं नजर आ रहे थे, लेकिन जो विट्ठल वैद्य थे उनको बाबा दिख रहे थे। जब सब फैमिली मेंबर बाहर चले जाते हैं और गेट को भेड़ देते हैं ताकि वो विश्राम कर पाए, तब उनके बेटे बताते हैं उनको आवाज आती है साईं बाबा की, और जैसे साईं बाबा और विट्ठल वैद्य आपस में बातचीत कर रहे हों और बाबा विट्ठल वैद्य से कह रहे हो कि तुम फिक्र मत करो। विट्ठल वैद्य के बेटे बताते हैं कि उनका परिवार बाहर खड़ा था और गेट के अंदर से उन्हें साफ साफ आवाजें सुनाई दे रही थी कि साईं बाबा बात कर रहे हैं। लेकिन ऐसा कैसे संभव हो सकता है? यही नहीं, साईं बाबा दो लोगों को संबोधन कर रहे थे, दो लोगों से बात कर रहे थे अंदर। एक तो थे विट्ठल वैद्य और उनके अलावा दो लोगों और से बात कर रहे थे, और साईं बाबा उन दो लोगों से कह रहे थे कि इसको यहीं छोड़ दो। वहीं जो दो लोग थे वो उनको अपने साथ ले जाने की कोशिश कर रहे थे कि इसको अब समय आ चुका है, इसको हमें ले जाना पड़ेगा। लेकिन साईं बाबा उनसे कह रहे थे कि नहीं, तुम इसे यहीं छोड़ो। और बाबा जमीन पर जो है वो सटका अपना पटक रहे थे। सुनने में ऐसा लगता था कि वो दो लोग और कोई नहीं, वो यमदूत थे जो, या किसी तरह का साया था जो उनको लेने आया था। विट्ठल वैद्य की रक्षा करने के लिए बाबा वहीं साक्षात मौजूद थे। ये बताते हैं उनके जो बेटे हैं विट्ठल वैद्य के, अंदर से बातचीत करने की आवाजें उन्हें सुनाई दे रही थी। एक समय तो उन्हें लग रहा था कि विट्ठल वैद्य का वहम है, लेकिन दूसरे समय जब उनको आवाजें सुनाई दी तो वो ये सुनकर हैरान हो गए। उसके बाद जब साईं बाबा ने उनको कहा विट्ठल वैद्य को कि अब तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो दोनों लोग यहाँ से चले गए हैं, तुम बस एक लोटा भरकर ठंडा पानी पी लेना। ये कहते ही जब आवाजें आनी बंद हो गई तब पूरा परिवार उस रूम के अंदर आया और वो देखते हैं कि वहां विट्ठल वैद्य बैठे होते हैं और उनसे कहते हैं कि मुझे एक ठंडा लोटा पानी का ला कर दो। सब परिवार वाले मना करते हैं, क्योंकि डॉक्टर ने उन्हें निमोनिया के कारण सख्त मना किया था कि वो कोई भी ठंडी ड्रिंक, ठंडी चीजें नहीं पिए, जिससे उनकी जो प्रॉब्लम है वो बहुत ज्यादा बढ़ सकती है। लेकिन क्योंकि सदगुरु साईं बाबा को उनके लिए यही आज्ञा थी और उनके परिवार का भी विश्वास बाबा में था, तो उनके लिए ठंडा पानी लाया गया। विट्ठल वैद्य ने ठंडा पानी पिया और देखते ही देखते जो उनका बुखार है वो नीचे उतरता चला गया। अच्छा, ये बात जब डॉक्टर को पता पड़ी, डॉक्टर दोबारा आए भागे भागे और उन्होंने रिपोर्ट्स चेक करी, दोबारा टेस्ट कराए, तब वो ये देख के हैरान थे कि जो फीवर था वो बिल्कुल खत्म हो चुका था। सब टेस्ट उनके नॉर्मल आ चुके थे और वो इस बात से हैरान थे कि आखिर ठंडे पानी से
निमोनिया का बुखार ये कैसे शांत हो सकता है, क्योंकि कोई लॉजिक ही नहीं है, उससे निमोनिया और बढ़ सकता है, बुखार और बढ़ सकता है, लेकिन लॉजिक की बात यहाँ नहीं आती। लॉजिक से बड़ी चीज यहाँ पर आती है फेथ, क्योंकि उनका फेथ बाबा में था। तो एक ठंडा पानी जो किसी आम व्यक्ति के लिए नुकसानदायक हो सकता है, वो विट्ठल वैद्य के लिए नुकसानदायक कैसे हो सकता, जब बाबा ने उन्हें कह दिया था। विट्ठल वैद्य उसके बाद बिल्कुल ठीक हो गया। डॉक्टर ने भी इस बात की पुष्टि की कि अब उन्हें किसी भी तरह का खतरा नहीं है। ये कहानी हमें बताती है कि फेथ जो होती है वो बड़े बड़े पर्वतों को भी गिरा देती है और उसमें से भी रास्ता बना देती है। हो सकता था कि विट्ठल वैद्य का वो अंतिम दिन होता, लेकिन क्योंकि उनका जो विश्वास था, उनका जो दृढ़ विश्वास था, जो उनका संकल्प था, वो साईं बाबा पर दृढ़ था, उन पे पूरी फेथ थी, जिस वजह से बाबा ने उनकी एंड टाइम पर भी रक्षा की। उम्मीद है आपको ये कहानी जानकर अच्छा लगा होगा, और मैं ये समझता हूँ कि हर कहानी आपको कुछ ना कुछ समझा कर जाती है। और अगर आप मेरे से अलग अलग साईं बाबा की कहानियां जानना चाहते हैं, या 1918 से पहले या उसके बाद ऐसे दौर में जानना चाहते हैं जब साईं बाबा से जुड़े हुए भक्तों के साथ ऐसी बातें हुई, या उनका जो फेथ है वो बाबा ने बरकरार रखा, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं बाबा से जुड़ी हुई कहानी अलग अलग किताबों से पढ़कर सुनाता रहता हूँ, आप तक लाता रहता हूँ। मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए ओम साईं राम।